नन्ही सी आंखें और मुड़ी हुई उंगलियां थी। नन्ही सी आंखें और मुड़ी हुई उंगलियां थी। ये बात तब की है जब दुनिया मेरे लिए सोई हुई थी। नन्हे से शरीर पर नया कपड़ा पहनाता था। नन्हे से शरीर पर नया कपड़ा पहनाता था। दिवाली त्योहार की समझ ना थी, फिर भी मेरे साथ मनाता था। घर में खाने के मांदे थे पर एफडी में पैसा जोड़ा करता था। घर में खाने के मांदे थे पर एफडी में जोड़ा करता था और उसको खुद के सपनों की फिक्र ना थी, बस मेरे लिए बुन रहा था। ये बात तब की थी जब दुनिया मेरे लिए सोई हुई थी। वक्त कटा साल बढ़ा। वक्त कटा साल बढ़ा पर अब भी मैं अनजान था। मैं पर उसकी अभी भी जान था। बिस्तर को गीला करना हो या रातों को रोना, बिस्तर को गीला करना हो या फिर रातों को रोना, एक बाप ही था जिससे छीना मैंने उसका सोना था। सुबह फजर होने तक गोदों में खिलाता, झूलों में खिलाता था। सुबह फजर होने तक गोदों में खिलाता, झूलों में खिलाता था। फिर दिन में कमाता और शाम को चला आता था। कभी खुद से परेशान, कभी दुनिया का सताया था। कभी खुद से परेशान, कभी दुनिया का सताया था। एक बाप ही था जिसने मुझे रोता हुआ हंसाया था। अल्फाजों से तो गूंगा था मैं, अल्फाजों से तो गूंगा था मैं, पर वो मेरे इशारे समझा करता था। मैं खुद इस बात से हैरान हूं आज कि वो कल मेरे इशारों को कैसे पढ़ा करता था। पापा तो छोड़ो यार, अभी अ भी निकला ना था। पापा तो छोड़ो अभी अ भी निकला ना था, पर वो मेरी हर फरमाइश पूरी कर रहा था। और मैं भी उसके लाड़ प्यार में अब थोड़ा ढलने लगा था। मैं भी उसके लाड़ प्यार में अब ढलने लगा था। घर से वो निकल ना जाए, उसके कदमों पे नजर रखने लगा था। और अरे मुद्दे तो 1000 थे बाजार में उसके पास, मुद्दे तो 1000 थे बाजार में उसके पास, पर कब ढल जाएगा ये सूरज, उसको इसी का इंतजार था। और मैं भी दरवाजे की चौखट को ताकता रहता था। मैं भी दरवाजे की चौखट को ताकता रहता था। कब होगी दस्तक, वॉकर से यूं झांकता रहता था। देख के उसकी शक्ल मैं जोर से चिल्लाता था। देख के उसकी शक्ल मैं जोर से चिल्लाता था। जो भी इशारे मुझे आते थे वह करके उसे करीब बुलाता था। वो भी छोड़ छाड़ के सब कुछ मुझे सीने से लगा लेता था। वो भी छोड़ छाड़ के सब कुछ मुझे सीने से लगा लेता था। कभी हवा में उछालता था, कभी करतब दिखाता था मेरी एक मुस्कान के लिए। कभी कभी तो वो हाथी घोड़ा बन जाता था। और सो सकूं हर सुकून से रात में, सो सकूं हर सुकून से रात में, इसलिए पूरी रात वह एक करवट में गुजारता था। पर वो बचपन शायद अब सो चुका था। वो बचपन शायद अब सो चुका था। मैं जवानी की दहलीज में कदम रखने लगा था। उसकी कुर्बानी को अब उसका फर्ज समझने लगा था। चाहे वो खुद बिना पंखे के सोए या फिर मुझे हवा में सुलाए, या फिर दिवाली का खुद पुराना कपड़ा पहनना या मुझे नया पहनाना, तपते बुखार में मेरे माथे पर ठंडी पट्टियां रखना हो या फिर मेरी हर जिद के आगे झुक जाना। वो बचपन था तो गुजर गया, वो रिश्ता था तो सिकुड़ गया, और अब मैं उसकी कुर्बानी को बोझ समझने लगा था। इसलिए वो नाता मैं कहीं दूर छोड़ आया था। नया शहर था। नए शहर की हवा मुझे चढ़ने लगी थी। अपने बाप की हर नसीहत मुझे बचपना लगने लगी थी। काम जो मिल गया था, पैसा जो आने लगा था, क्या जरूरत है बाप को, यह सोच मुझ में पलने लगी थी। और मेरा बाप उधर बेचैन था मेरी याद में। कुछ रोज तो बेटा घर आजा, बस यही था उसकी फरियाद में। और मैं उससे हिसाब लेने लगा था जो दुनिया का कर्जदार बन चुका था। क्या जरूरत है पापा तुम्हें इतने पैसे की, अब यह सवाल करने लगा था। अब घड़ी का काटा फिर पलट चुका था। कल तलक मैं किसी का बेटा था, आज बाप बन चुका था। और हसरतों का स्वेटर तो मैं भी बुन रहा था।
कल क्या करेगा मेरा बेटा, मैं भी यह सोच रहा था। अब दुनिया में ना कोई उससे आगे, ना कोई अपना, सब पर आया था। बस यही एक सपना था। तब मुझ में एक जज्बात उमड़ने लगा था, जिस जज्बात में मैं हमेशा परेशान था कि कल क्या गुजरी होगी मेरे बाप पे, मुझे ये समझ में आने लगा था। बेलौज मोहब्बत की मूरत होता है बाप, जो लफ्जों में ना बुना जाए और कलमों से ना लिखा जाए, वो होता है बाप। जो रोते हुए को हंसा दे और खुद को माजूर बना के तुम्हें खड़ा कर दे, वो होता है बाप। और ये मैसेज पूरी आवाम के लिए। रोज रोज एक रोज तुम्हें यह एहसास जरूर होगा, रोज रोज एक रोज तुम्हें यह एहसास जरूर होगा, मशरूफ तुम थे, उम्र दराज वो होगा जिसकी उंगली का सहारा पकड़ के चला करते थे, आज वही छड़ी का तलबदार होगा। और जिसके सदके में जी रहे हो आज, कल वो ना रहे तो क्या होगा। पर अभी भी वक्त बचा है कुछ खास तुम्हारे पास, अभी भी वक्त बचा है कुछ खास तुम्हारे पास, तब तक जब तक बाप का साया है तुम्हारे पास। और जन्नत के तलबदार हो तो सीने से लग जाना, क्योंकि कल वही जन्नत का सरदार होगा। सब गिले शिकवे मिटा के चिपक जाना फिर उसको, क्योंकि वो आज तो है, कल शायद तुम्हारे साथ ना होगा। शुक्रिया।